हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ रचित गोयल एंड यू आर वाचिंग माय चैनल थी एंड फोकस। सो ये आपको पता लग रहा होगा कि ये लैपटॉप का बैक है एंड इस लैपटॉप का बैक है Asus TUF A15 का, जो कि आता है Ryzen 7 4800H के साथ और RTX 3050 के साथ। और मैंने बैक खोला क्यों है? क्योंकि हमारे पास आ गई है एक रैम 8 GB की, जो कि मैंने मंगाई थी। सो इसके ऊपर जल्दी ही वीडियो मिल जाएगी एंड मैं अभी बस डाल ही रहा हूँ एंड पूरा तुम्हें वीडियो मिल जाएगी कैसे डालना है, ठीक है, रैम को लैपटॉप के अंदर। सो चलो स्टे ट्यून्ड एंड जल्दी वीडियो का वेट करो एंड इतने और वीडियोस देखो तुम गेम प्ले की, ठीक है। सो चलो बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे। एंड हाँ, रात में हम लाइव आएंगे आज, सो स्टे ट्यून्ड।